बता दीजिए। क्या ले गया इस तरह पत्थर जमाया वो उसके आगे अच्छा ये पत्थर ले गया, देखो ना ये पत्थर आए हुए हैं ये बड़े बड़े। ये पानी के साथ गया, आवाज ले गया उसको पानी के साथ गया। ये पानी इतना कहाँ से आया? ओ गया पानी इतना कहाँ से आया? तो ऊपर डैम है? पहाड़ पे बिजली पड़ती है, अच्छा बिजली गिरी है तो पहाड़ टूट गया ना। अच्छा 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 अच्छा। और बर्फ भी है सारे नीचे आ रहा है। यानी कि वो बिजली गिरने से हो गया, वो फट गया ना। अभी उधर से रास्ता बनाएंगे। बनाया गया रास्ता तो निकल गया ना, अभी बहुत बिजली है। अभी ये तुम्हारे पानी से जरा स्टार्ट कैसे करना है, वो कैसे लगाएंगे,